महाराष्ट्र के लोनावाला में एक पुलिसवाले की जानबाजी से एक महिला की जान बच गई। दरअसल चलती ट्रेन से उतरने के दौरान महिला प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच फंस गई। ये देख हड़कंप मच गया। ट्रेन दौड़ रही थी और महिला चीख रही थी। तभी प्लेटफॉर्म पर मौजूद लोनावाला रेलवे स्टेशन के पुलिस कांस्टेबल पवन तायडे ने अपनी बहादुरी दिखाई। तुरंत युवती को पूरी होशियारी के साथ खींचा और उसे जिंदा और सही सलामत निकाल लिया। यह हादसा रविवार सुबह 9:30 बजे का है। पुणे से मुंबई जा रही काकीनाडा एक्सप्रेस से लोनावाला में चलती ट्रेन से ये युवती उतरने की कोशिश कर रही थी। सरजीत सोनी, मुंबई समाचार एक्सप्रेस।